क्या आप जानते हैं कि हिंदुस्तान का नेशनल एनिमल शेर क्यों है? उसकी वजह यह है कि उसे जंगल का बादशाह भी कहा जाता है। शेर हमारा कौमी जानवर इस वजह से है क्योंकि हिंदुस्तान की जंगली जिंदगी की दौलत को जाहिर करता है। नेज उसे ताकत, चुस्ती और बेखौफी की अलामत भी माना जाता है। शेर को आलमी सतह पर भी अपनी हिम्मत और बेखौफी की वजह से जाना जाता है। शेर बहुत अच्छे तैराक भी होते हैं। मजीद ये कि इनकी दहाड़ने की आवाज 3 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है। शेर कभी भी चैलेंजों से नहीं घबराता, बल्कि हर वक्त वो हर हालत के लिए तैयार रहता है। शेर तकरीबन 60 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है।